नमस्कार, मैं रजत सिंह राणा इंडिया 18 पर आपका स्वागत करता हूं। करनाल में बारिश के बीच हुआ ध्वजारोहण। स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने 68वें गणतंत्र दिवस पर करनाल स्थित कर्ण स्टेडियम में पहुंचकर ध्वजारोहण किया और परेड को सलामी दी। हालांकि सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन भी किया गया था, लेकिन बारिश के चलते सांस्कृतिक कार्यक्रमों को रद्द कर दिया गया। स्कूली बच्चों द्वारा गणतंत्र दिवस पर सामूहिक कार्यक्रम पर बारिश ने पानी फेर दिया। स्कूली बच्चों ने गणतंत्र दिवस पर काफी मेहनत की थी, लेकिन सब मेहनत खराब हो गई। हालांकि पुलिस के जवान बारिश में भी डटकर खड़े रहे और परेड को सलामी दी। स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज कार्यक्रम में कुछ ही देर रुके और शहीद जवानों के परिवार वालों को सम्मानित कर वे वहां से चले गए। स्वतंत्रता सेनानीगण, सम्मान्य बुजुर्गों, अधिकारीगण, नौजवान साथियों, माताओं, बहनों, प्यारे बच्चों तथा पत्रकार, में इस दिन का महत्वपूर्ण स्थान है। हर वर्ष की भांति आज हम भारत का 68वां गणतंत्र दिवस मना रहे हैं। लंबे संघर्ष से प्राप्त आज़ादी के उपरांत आज ही के दिन 1950 में देश में संविधान लागू किया गया था। इससे भारत को विश्व में यहाँ एक संपूर्ण गणराज्य के तौर पर पहचान मिली। वहीं लोगों को सामाजिक, धार्मिक तथा सांस्कृतिक स्वतंत्रता के अधिकार प्राप्त हुए। भारत के स्वाभिमान और स्वाधीनता के प्रतीक गणतंत्र दिवस के इस शुभ अवसर पर मैं आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। इसके साथ ही देश की आज़ादी के लिए अपने प्राणों को न्यौछावर करने वाले सभी ज्ञात व अज्ञात शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं और उपस्थित स्वतंत्रता सेनानियों को सादर नमन करता हूं। बाबा साहब अंबेडकर के नेतृत्व में बनाए गए संविधान को अपनाकर हमने एक प्रगतिशील राष्ट्र का सपना संजोया था। देश की प्रगति के लिए श्यामा प्रसाद मुखर्जी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, पंडित